हेलो एवरीवन, नमस्ते टू ऑल। आज मैं आप सब लोगों के साथ एक हेल्थ ड्रिंक शेयर करने जा रही हूँ, जिसके लिए हमको सिर्फ 2 कप पानी की ज़रूरत है और जीरा, ब्लैक पेपर, हल्दी और हनी। फर्स्ट 2 कप के लिए हाफ़ टी स्पून जीरा डालेंगे, क्यूमिन सीड्स। उसके बाद थोड़ा सा ब्लैक पेपर, जस्ट 2 पिंच के आसपास। उसके बाद हल्दी, टर्मरिक। उसके बाद इसको 2 मिनट्स या 3 मिनट, जब तक ये उबाल ना आ जाए, जब तक ये बॉईल ना हो जाए, तब तक इसको बॉईल करना है। अभी 2-3 मिनट के बाद ये बॉईल हो चुका है। अभी हम लोग गैस बंद करके इसको नीचे उतार के फिर हनी डालेंगे। कोई भी हनी चलता है, मेरे पास ये ऑर्गेनिक हनी है, ये थोड़ा फ्लेवर्ड हनी है, सो इसलिए कलर इसको ऐसा दिख रहा है। उसके बाद हनी हमेशा लास्ट में डालना है, गैस से उतारने के बाद। गैस में डालेंगे तो हनी का एंटीऑक्सीडेंट मर जाएगा, तो इसीलिए हनी हमेशा लास्ट में डालना पड़ता है। उसके बाद ये ड्रिंक के बहुत सारे फ़ायदे हैं। फर्स्टली ये कॉमन कोल्ड एंड फ्लू के लिए बहुत अच्छा है। ये जो रेगुलर हम लोग को कोल्ड एंड फ्लू होता है, वो ये ड्रिंक अगर हम रेगुलर पियेंगे 2 कप, तो कभी भी नॉर्मल कॉमन कोल्ड एंड फ्लू नहीं होगा, बिकॉज एज हल्दी एंशियंट मेडिसिन है, तो इसीलिए ये बहुत अच्छा है हेल्थ के लिए हमारे। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे, प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।